आइए दोस्तों, आज हम बात करते हैं अस्थाकाइंड सिरप के बारे में। अस्थाकाइंड सिरप का उपयोग बलगम के साथ खांसी के उपचार में किया जाता है। ये नाक और विंड पाइप और फेफड़ों में बलगम को फेंक देता है। इससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। ये बहती नाक, छींकने, खुजली और पानी की आंखों से भी राहत देता है। अस्थाकाइंड सिरप 3 दवाओं का एक संयोजन है जो बलगम के साथ खांसी से राहत देता है। गुइफिनेसिस एक एक्सप्लोरेटेंट है जो बलगम यानी कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और बायोमार्क से इसे हटाने में मदद करता है। ब्रोमेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक है जो थिन और लोसेंस म्यूकस यानी कफ को ढीला करता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। साथ में वे सांस लेना आसान बनाते हैं। आइए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट की। अस्थाकाइंड एक शुगर फ्री दवा है जो डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। इसके सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं मिचली आना, डायरिया, दस्त, पेट फूलना, अपच, उल्टी, पेट में दर्द, पसीना आना, सिर दर्द, त्वचा पर रैश, कपकपी और हृदय में गति बढ़ाना है। इस दवा से आपको नींद भी आ सकती है, इसलिए जब तक आप ये ना जान लें कि ये दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम ना करें जिसके लिए मानसिक फोकस की ज़रूरत होती है। ये दवा लेने के दौरान आप एक बार डॉक्टर से परामर्श जरूर कर लें।